बिल्कुल फ्री। बस चलो, छोड़ो, स्लो, छोड़ो, स्लो, छोड़ो। चलिए लंबी सांस लो, छोड़ो। लंबी सांस लो, छोड़ो। बिल्कुल फ्री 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 फ्री। बॉडी में कोई पेन तो नहीं आ रहा? ये पार्ट पे ठीक है, पहले से हल्का हुआ या उतना ही है? नहीं है, 2%। ठीक है, थोड़ा सा ना। ठीक है। पहले कल तो मतलब मेरे को पैर ये ऐसा सीधा रखना पड़ता है ना, हाँ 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 तो साइडवेज रखना पड़ता था हाँ, वो पेन आ रहा था ना। बहुत। तो ट्रैवलिंग का मतलब आपका कैसे रहता है, बाय कार या? मैं गोवा गया था तो कार चला के गया था 15 घंटा। लेकिन अभी थोड़ा अवॉइड करना ट्रैवलिंग को ना। लेकिन मतलब कंटिन्यू बैठो नहीं वैसे तो। हाँ बिल्कुल, क्योंकि स्पाइन का कर्व बिल्कुल सीधा हो रखा है ना। जितना बैठोगे तो उसके ऊपर प्रेशर आएगा। 10-15 दिन इसकी थोड़ी एक्सरसाइज करो, एक्सरसाइज होने के बाद जब ठीक हो गया फिर अपना रेगुलर जैसे पहले काम कर रहे हो वैसे करना शुरू करो। नहीं वैसे तो अभी जॉब छोड़ी है मैंने। हाँ ठीक है ना। तो वो स्पाइन का कर्व बिल्कुल सीधा होने से और थोड़ा वो शिफ्ट होने से, तो इसीलिए वो पेन आ स्पाइन रहा है। पूरा सीधा हो गया ना, लंबर नहीं है अंदर ना। बिल्कुल हाँ, लंबर का पोर्शन आपका बिल्कुल सीधा जा रहा है। कोई बात नहीं, वो मैं एक्सरसाइज बैठते चलेगी, हुए ठीक भी हो जाएगा। लंबर वो तकिया रख के बैठता हूँ, हाँ फिर भी कैसे सीधा होने नहीं, लगा। सॉफ्ट उसके ऊपर सिटिंग करोगे ना हाँ सोफे के ऊपर, तो आपका बॉडी का बैलेंस बनेगा ही नहीं। ठीक है ना। तो इसकी एक एक्सरसाइज है, वो सिर्फ आपने फ्लोर के ऊपर लेटना है और कमर के नीचे डबल पिलो रखना है, एक मीडियम से, बिल्कुल सीधे लेटना है बस। ज़्यादा कुछ काम नहीं करना है इसके ऊपर। ठीक है ना। 15-20 दिन करोगे तो ये थोड़ा अंदर जाना शुरू होगा। जब इसमें स्पेस आएगा तो सर्कुलेशन चलना शुरू हो जाएगा। ठीक मेरे है, को अभी भी सर्कुलेशन चलेगा तो पेन खत्म होना शुरू हो जाएगा। ठीक है ना। तो